कहते हैं आवाज कभी झूठ नहीं बोलती, लेकिन अगर आवाज इंसान की ना हो तो। आज की कहानी है एक ऐसी आरजे की जो हर रात लोगों को डराती थी, लेकिन एक रात कोई उसे डराने आ गया। दिल्ली का एक मशहूर एफएम चैनल और रात के ठीक 12 बजे शुरू होता है शो रात की आवाज। इस शो की आरजे थी रिया, जिसकी आवाज में ऐसा जादू था कि लोग डरते हुए भी उसे सुनते थे। हेलो लिसनर्स, मैं हूं आपकी रिया और आप सुन रहे हैं रात की आवाज। अगर आपके पास कोई डरावनी कहानी है तो अभी कॉल करें। और ये रही आज की पहली कॉल। हेलो हेलो, आप ऑन एयर हैं? हेलो। डरो मत, मैं एक आत्मा हूं। आज मैं तुम्हें एक सच्ची कहानी सुनाने जा रहा हूं। एक लड़का था जिसकी उम्र लगभग 28 साल थी। उसे हर रात डरावनी फिल्में देखने की आदत थी। वह अपने कमरे की सारी लाइट बंद करके अकेले टीवी के सामने बैठकर हॉरर मूवी देखता था। कभी भी डरावनी फिल्में नहीं देख पाएगा, क्योंकि उस भूत ने उसे भी मार दिया। और इसी के साथ आज की यह डरावनी कहानी यहीं खत्म होती है। अगर आपको भी रात में अकेले डरावनी फिल्में देखने की आदत है तो सावधान रहना। कहीं ऐसा ना हो कि स्क्रीन के अंदर जो है वह एक दिन बाहर आ जाए। आगे देखने के लिए पार्ट 2 वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें। आपके लाइक और सब्सक्राइब की हमें बहुत जरूरत है।